सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। तो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेके रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का क्या यूज है, कब इसको यूज़ किया जाता है, कितने दिन तक यूज़ किया जाता है, ये यूज़ करने से आपको क्या बेनिफिट होता है, ये यूज़ करने से आपको क्या साइड इफेक्ट होते हैं, इसके अंदर क्या क्या इंग्रीडियंट्स या मोलिकुल्स या कंपोजिशन लगे और ये किस प्रकार काम करता है और इसका डोज और ड्यूरेशन कितना होना चाहिए। तो रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए या भी आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप, जो कि हमारे पास 100 ml का बॉटल है, जिसकी एमआरपी की बात करें इसकी एमआरपी 116.55 यानी कि 116 रुपये के करीब इसकी एमआरपी है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप को सिप्ला प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक नामसस कंपनी है, बहुत सारे एलोपैथिक्स मेडिसिन भी बनाती है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमिथोरपेंट्स हाइड्रोब्रोमाइड्स IP 10 mg, क्लोरोफेनोलिस मेलेट्स IP 2 mg। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का यूज के बारे में बात करें, इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। ये गले में जलन, छींक और नाक बहने के कारण होने वाली खांसी से अस्थायी राहत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि सरल भाषा में बताएं तो रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का इस्तेमाल अगर आपको ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी है तो उसको ठीक करने के लिए रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का यूज़ करने से ये बेनिफिट मिलेगा कि अगर आपको गले में खराश है, छींक है या फिर ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी है तो इसको यूज़ करने से वो ठीक हो सकता है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का डोज और ड्यूरेशन की बात करें तो इसका डोज और ड्यूरेशन एडल्ट में 5 ml थ्राइस ए डे रहता है, यानी कि 5 ml 3 टाइम इसको दे सकते हैं खाना खाने के बाद, वो भी अपने डॉक्टर की देखरेख में। अगर आप इसको कंटिन्यू बेस पे इस्तेमाल करें यानी कि अपने डॉक्टर की देखरेख में नहीं ले रहे, कंटिन्यू बेस पे इसका सेवन कर रहे हैं तो कुछ साइड इफेक्ट का सामना करना पड़ सकता है। साइड इफेक्ट में आपको हो सकता है आपका पेट खराब हो सकता है, आपको मिसली आना हो सकता है, आपको नींद आना हो सकता है, तो ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में ले। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स किस प्रकार काम करता है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स के अंदर 2 दवाई रहती है, यानी कि डेक्स्ट्रोमिथोरपेन हाइड्रोब्रोमाइड्स और क्लोरोफेनोलिस मेलेट्स, जो कि सूखी खांसी से राहत देता है। क्लोरोफेनोलिस मेलेट्स एक एंटी एलर्जिक है जो केमिकल मैसेंजर्स यानी कि हिस्टामिन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करता है। डेक्स्ट्रोमिथोरपेन हाइड्रोब्रोमाइड्स एक खांसी दबाने वाला तत्व है जो मस्तिष्क में खांसी के केंद्रों को गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देता है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स आपको कोई भी मेडिकल या फार्मेसी या केमिस्ट में मिल जाएगा। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स के लिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन आवश्यक रहता है। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स को यूज़ करने के पहले अपने जनरल फिजिशियन या फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करें, बाद में सिरप्स का इस्तेमाल करें। अपने मन से रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। तो रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में बताएं, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दिया है वहाँ पर बताएं। रेक्सकॉप डीएक्स कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माय वीडियोस। यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए था, कोई भी कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने के पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।